नमस्कार दोस्तों का स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। अगर आप भी बार बार छींके आने से हैं परेशान तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको घी, गुग्गल तथा मोम को एक साथ मिलाकर आग में डाल देना है और उसका जो धुआं उठेगा उसको आपको सूंघना है। इससे आपको आने वाली छींकें बंद हो जाएंगी। इसके अलावा दूसरा उपाय आप कर सकते हैं, आप जायफल को घिसकर अपने नथुनों पर लगाएं। इससे जो छींकें बार बार आपको आ रही हैं उसमें आपको आराम मिलेगा। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।